कि इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में ज़ल्ज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़ल्ज़ले की शिद्दत 4.5 रिकॉर्ड की गई है। ज़ल्ज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़ल्ज़ले की गहराई 91 किलोमीटर और मरकज़ ताजिकिस्तान था। आपको खबर दे रहे हैं, इस्लामाबाद में ज़ल्ज़ले के झटके महसूस किए गए हैं, जबकि शिद्दत 4.5 और ज़ल्ज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक इसकी गहराई 91 किलोमीटर और मरकज़ ताजिकिस्तान था। इस्लामाबाद और गिरदोनवाह के इलाकों में ज़ल्ज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।